वेलकम। यहाँ पर भी मैं आपको यही दिखा रही हूँ कि आजकल जो हालात जा रहे हैं, इतने सैलाब से तबाहियाँ हुई है। हमारी अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब पर अपना रहम करे, करम करे, और जो लोग इस सैलाब से मुतासिर हुए हैं उन पे अपना खास करम करे, उनकी मदद फरमाए, और हम सब की दुआएं इन सब के साथ है। समंदर उबल पड़ेंगे और जब कब्रें उखेड़ दी जाएंगी, तब हर शख्स मालूम कर लेगा कि उसने आगे क्या भेजा था और पीछे क्या छोड़ा। ऐ इंसान, तुझको अपने रब्बे करीम के बारे में किस चीज ने धोखा दिया? जितना हो सके आप लोग इनके लिए मदद करें। हमारी ब्लू फ्लैमिंगो की टीम इनके दुख दर्द में पूरी बराबर की शरीक है, और अल्लाह से यही दुआ है कि अल्लाह ताला इनकी हर आने वाली मुश्किलात को दूर करें। और आप लोगों से भी गुजारिश है कि जितना हो सके इनकी मदद कीजिए, इनके लिए काम कीजिए। يلا خير لا يا خير يلا خير لا يا خير يلا خير जब समंदर उबल पड़ेंगे और जब कब्रें उखेड़ दी जाएंगी, तब हर शख्स मालूम कर लेगा कि उसने आगे क्या भेजा था और पीछे क्या छोड़ा। ऐ इंसान, तुझको अपने रब्बे करीम